अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ अब्दुर्रऊफ एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम मौजूद हैं आफरीदी कैटल फार्म में। तो भाई अब सीन ये है कि हम यहाँ पर देखेंगे जानवरों की वैरायटीज़, और उसके बाद मिलेंगे यहाँ के ओनर शहीर आफरीदी से। तो इस वक्त हमारे साथ शहीर आफरीदी कैटल फार्म के ऑनर, और अब हम इनसे जानेंगे कि इनके जानवर किस तरीके के हैं और किस तरीके से की इनकी पलाई है और क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, कौन कौन से नस्ल है। शहीर भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। अच्छा शहीर भाई, सबसे पहले तो ये बताएं, ये जो जानवर है ये कौन सी नस्ल है, क्या है? ये साहिवाल और ब्राह्मण का क्रॉस हुआ है। अच्छा, और इसके दांत कितने? दांतों में 6 हुआ है। दांतों में 6। और इसके वज़न कितना होगा? वजन ये 28 से 30 मन है अभी गोश्त। 28 से 30 मन गोश्त। अच्छा, और इसकी पलाई कैसी, मतलब खाद ऑर्गेनिक है ये पूरा? जी ऑर्गेनिक पूरी हमारी अपना वंडा बनता है, फिर प्रॉपर चीज़ें अलग से घी होता है सर्दियों में, गर्मियों में मक्खन है, फिर तेज़ गर्मी में घी तेल और दही होती है, और फिर इस टाइम सुबह में दूध पिलाया जाता है। अच्छा, तो मतलब जितने भी आपके पास कैटल फार्म में जानवर हैं सारे ऑर्गेनिक? जी माशाल्लाह। तो शहीर भाई ये कौन सा है? ये भाई गुलाबी में है, चोलिस्तानी ब्रीड कहलाती है। चोलिस्तानी ब्रीड। इसकी खिलाई पिलाई क्या है? सबकी एक जैसी होती है खिलाई पिलाई। अच्छा, सबकी एक जैसी है मतलब। और इसमें कितना मन गोश्त निकल सकता है? ये 20 से 22 मन गोश्त में है। अच्छा माशाल्लाह, तो बहुत खूबसूरत जानवर है ये। तो शहीर भाई ये वाला कौन सा है? ये भी भाई गुलाबी में है, ये मिक्स हुआ हुआ चोलिस्तानी का मिक्स है। तो अच्छा ये बताएं कि ये इसमें आप लोगों को पूरा सालों साल आप लोग पालते हैं, तो इसमें मेहनत कितनी लगती है और टाइम कितना लगता है? भाई कोई जानवर साल में भी तैयार होता है, कोई ज़्यादा भी टाइम लेता है, उसको 2 साल भी रखना पड़ता है। इसमें गुंजाइश होती है, सुबह से लेकर रात तक मेहनत होती है इन पर, तभी पलते हैं ये। अच्छा, तो ये अगर मैं इसकी बात करूं तो ये क्या, ये 1 साल की जी हमारे पास 1.5 साल से है। 1.5 साल से, मतलब आप लोग 1.5 साल 2 साल, मतलब जितना टाइम लगता है उसमें लगाते हैं? टाइम में तैयार हो जाए उतने टाइम रखते हैं इनको। अच्छा, खड़ा कर ले। ये उन सबसे ज़्यादा हैवी लग रहा है मुझे। हाँ ऐसा है, ऐसा ही है। तो ये टाइगर कैसा है? ये क्या, कौन सी नस्ल है ये वाली? ये भी क्रॉस है, चोलिस्तानी है। चोलिस्तानी है। अच्छा माशाल्लाह से बहुत प्यारे प्यारे जानवर हैं इनके पास। ये भी चोलिस्तानी है, क्रॉस ब्रीडिंग है इसकी खिलाई पिलाई ज़्यादातर मतलब एक जैसी। क्या प्रोसीजर क्या होता है? पूरा साल जैसे एक तो इनका प्रॉपर वंडा होता है, बाकी जो सीज़न की चीज़ें हैं वो अलग है सब। सर्दियों में इनको घी दिया जाता है, फिर गर्मियों में इनका मक्खन स्टार्ट हो जाता है, फिर तेज़ गर्मी में दही और तेल होता है, फिर अभी जैसा मौसम है इसमें दूध दिया जाता है इनको। तो सारी चीज़ें इनकी लगती मतलब मौसम के लिहाज से इसके जो खुराक है वो तैयार हर चीज़, वैक्सीन है हर टाइम टू टाइम इनकी, फिर डिवॉर्मिंग होती है हर महीने, बाकी मसाले वगैरह इनके हर चीज़ लगती है। ठीक है, बेहतरीन।